ये हैं जी हमारी प्यारी प्यारी डक्स जो कि शोर कर रही हैं क्योंकि इनको कभी भूख लगी है और ये प्यास भी लगी है। पानी पीने के लिए उधर जा रही हैं, जबकि हमने यहाँ पर इतना ज़्यादा पानी डाला हुआ है, लेकिन उन्होंने पानी वहीं से जाकर पीना है। कभी कहीं से पीती हैं, कभी कहीं से पीती हैं। हमने 2-3 जगह पर पानी रखा हुआ है। तो फ्रूट्स इनको दिए थे ताकि ये खा लें, लेकिन इन्होंने तो अपनी ही मर्ज़ी की है, अपनी मर्ज़ी का फ्रूट चुन के खा लिया है, बाकी फ्रूट वहीं पर पड़ा है। तो बनाना बड़े शौक़ से खाती हैं, बनाना खा लेती हैं, खरबूजा खाती हैं, तरबूज खाती हैं। अभी खरबूजा तरबूज नहीं है तो हमने बनाना दिया है, साथ में मैंगो दिया है। लेकिन जी इनके काम देखें, ये नहीं खा रही। अब मैं क्या करूं, समझ नहीं आ रही। इतना ज़्यादा फ्रूट कट करके लाया हुआ है, अभी आपको मैं दिखाती हूँ कितना सारा फ्रूट है। ये देखें कितना सारा फ्रूट है इनके लिए, ये फ्रूट है। तो चलो मैं चेंज करती हूँ शायद, क्या पता ये खा लें। नीचे उतरो, वो नहीं खाती, डर जाती हैं। देखिए किधर चली गई हैं। चलो गाइस, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, तो मैं इनका खाना चेंज कर दूँ।